आयुर्वेद समाधान को आप लोग आज ही सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, मेथी के पत्तों की सब्जी सुबह शाम खाने से और इसके बीज 1 चम्मच गर्म दूध के साथ सुबह शाम खाने से सर्दी जुकाम की परेशानी में आराम मिलता है। मेथी दाना को हम दाल, कढ़ी, सब्जी आदि में तड़के में स्वाद और महक बढ़ाने के लिए काम में लेते हैं, लेकिन हम ये नहीं जानते कि मेथी दाना सिर्फ स्वाद और महक बढ़ाने के लिए ही काम नहीं आता, बल्कि ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद है। चलिए आज के वीडियो में हम देखते हैं कि आखिर किस किस काम आता है मेथी दाना। सबसे पहला फायदा मिलता है नींद कम आने वाले लोगों के लिए। मेथी दाना का 1 इंच मोटा तकिया बनाकर सिर के नीचे आप लगाकर सोएं, इससे आपको बहुत गहरी नींद आएगी। अगला है सर्दी जुकाम में मेथी के पत्तों की सब्जी सुबह शाम खाने से और इसके बीज 1 चम्मच गर्म दूध के साथ सुबह शाम खाने से सर्दी जुकाम की परेशानी में आराम मिलता है। अगला है कमर दर्द में मेथी दाने के लड्डू बनाकर 3 हफ्ते तक सुबह शाम सेवन करने और मेथी के तेल को दर्द वाले हिस्से पर मलते रहने से कमर दर्द में आराम मिलता है। अगला है शरीर में जलन होने पर मेथी के पत्तों को अच्छी तरह पीसकर पानी में घोलकर पी जाएं और शरीर पर लेप लगाएं, इससे शारीरिक जलन में राहत मिलती है। अगला है खांसी में 1 चम्मच मेथी के दानों को 1 कप पानी में उबालें। पानी जब आधा रह जाए तो उसे छानकर पीने से खांसी में लाभ मिलता है। अगला है डायबिटीज पर नियंत्रण के लिए मेथी दाना को खाने से डायबिटीज को कंट्रोल करने में बहुत मदद मिलती है। इसको खाने से पेशाब में शुगर की मात्रा कम हो जाती है। इसमें मौजूद प्राकृतिक फाइबर के कारण तथा इंसुलिन पर मेथी दाना के उपयोग से पड़ने वाले प्रभाव से डायबिटीज में ये बहुत फायदेमंद साबित होता है। कोलेस्ट्रॉल पर नियंत्रण मेथी दाना खाने से कोलेस्ट्रॉल पर नियंत्रण रहता है। मेथी में मौजूद फाइबर ग्लैक्टोमेनन के कारण रक्त में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम करने में मदद मिलती है। इसके नियमित रूप से खाने से रक्त में क्लॉट बनने की संभावना कम हो जाती है और कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद मिलती है। अगला है पाचन तंत्र को दुरुस्त करने के लिए। इससे पेट और आंतों की जलन और सूजन आदि में बहुत आराम मिलता है। इसके नियमित रूप से सेवन करने से पेट और आंतों के अल्सर में आराम मिलता है। इसमें पाए जाने वाले घुलनशील फाइबर से कब्ज को मिटाने में बहुत सहायता मिलती है। अगला है आंतों के कैंसर से बचाव। मेथी में डिओक्सिजेनिन नामक तत्व पाया जाता है जो आंत के कैंसरों से बचाव करने में सक्षम होता है। अगर इसका सेवन नियमित रूप से किया जाए तो आंतों के कैंसर की समस्या कभी होगी ही नहीं। दोस्तों, आयुर्वेद समाधान जीवन जीने की एक पद्धति है जिसमें बताए गए नुस्खे वैद्यों की राय के मुताबिक होते हैं। जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए आयुर्वेद समाधान, क्योंकि आयुर्वेद समाधान है हर रोग का निदान।